लौंग जो मसाले वाले होते हैं, 2 लौंग ले लीजिए, इनको तवे के ऊपर सेक लीजिए, भून लीजिए इसको। जब बेहतरीन 1 मिनट में ही भुन जाते हैं और फूल जाएंगे, नीचे उतार उसको कूट पीस के मेन पाउडर बना दें। 1 चम्मच दूध के अंदर इसको मिक्स करने के बाद में ये पिला दें, सुला दें सोते समय, या दिन में कभी भी इसका उपयोग कर सकते हैं। खांसी का छुटकारा आसानी से मिल जाता है इस नुस्खे से। ऐसी छोटी छोटी अचूक जानकारी के लिए इस पेज को फॉलो कर दीजिए। दूसरों की भलाई का मान मोड बन गया हो तो जानकारी शेयर कर दीजिए। 1 लाइक मेरे लिए।